क्या खांसी, बहती नाक और छींक आपकी दिनचर्या बिगाड़ रही है? सब कुछ आजमा लिया लेकिन आराम नहीं मिला? अब समय है प्रोवेदा कफ सिरप अपनाने का, जो आपको तेजी से और प्रभावी राहत देगा। अड़ूसा, तुलसी और मुलेठी से भरपूर यह सिर्फ खांसी, बहती नाक और छींक को प्राकृतिक रूप से ठीक करता है। सिर्फ एक खुराक और तुरंत असरदार राहत। अब बिना रुकावट के खुलकर जिए और स्वस्थ रहे। प्रोवेदा कफ सिरप, खांसी, बहती नाक और छींक से राहत। अभी ऑर्डर करें अपने नजदीकी प्रोवेदा फ्रेंचाइजी से। प्रोवेदा का संकल्प रखेंगे स्वस्थ हरदम। जय हिंद, जय प्रोवेदा।